सर आप मेरे पास कितने टाइम से आ रहे हो? बहुत टाइम, 2 साल। 2 साल हो गया। कैसा है काम अपना? अच्छा, बहुत अच्छा है। कभी आपको दिक्कत आया? नहीं। जो बोला वो काम करके। वेलकम टू सुदन सीएनजी। ये वरना गाड़ी है। अब इसमें एक मेजर प्रॉब्लम है, पेट्रोल मिक्स हो रहा है। आप देख सकते हैं 2019 की गाड़ी है वरना। इसका भी हमने वायरिंग चेक कर रहे हैं। इसका हम लोग एक डिवाइस डाल रहे हैं, आपको दिखाएंगे। फ्यूल पंप कटअप डिवाइस और एकदम लोम सेट, एकदम प्रॉपर फिटिंग होएगा ये डिवाइस, जिससे कि पेट्रोल यूज ना हो। ये लगाने से पेट्रोल यूज नहीं होएगा। और आप एक देख सकते हैं, इसमें केबल डालेंगे, एकदम प्रॉपर वायरिंग लेंगे जिधर कंपनी का वायरिंग आता है। आप देख सकते हैं, इसको वैसा ही वायरिंग करेंगे। और इसमें टीए का गेट लगा है, पेट्रोल भी यूज हो रहा है। एकदम प्रॉपर फिटिंग करके आपको बताएंगे कि काम कैसा हुआ है। और हम लोग ये डिवाइस लगाने के बाद इसका पेट्रोल एकदम स्टॉप हो जाएगा, क्योंकि वो क्या करता है ऑटोमेटिकली है ना, आपकी जो मोटर है 30 या 60 सेकंड में बंद कर देता है। हमने 60 सेकंड सेव किया, उसमें 30, 60 और 90 हम लोग 60 सेकंड में बंद कर देता है। क्योंकि क्या होता है, उससे मोटर ना खराब हो और पेट्रोल भी यूज़ ना हो। आप हमारे साथ बने रहे, सारा काम करने के बाद आपको बताएंगे। गाइस, इसका डिवाइस हमने यहाँ लगा दिया और वायरिंग देख सकते हैं, पूरा टाई क्लिप मार गई है वरना का। जो फ्यूल पंप डिवाइस है आप देख सकते हैं, एकदम प्रॉपर वायरिंग लिया। अब ये वायर यहाँ जॉइंट हो जाएगा, एकदम प्रॉपर वायरिंग हो जाएगा। किसी ने टेप मारा, लाल मार दिया था, देख सकते हैं। हमने इस पर ब्लैक मार दिया। इसका ऑरेंज वायर है पेट्रोल का, देख सकते हैं। ऐसे ही काम करते हैं, एकदम परफेक्शन। आपको आगे का भी दिखा देता हूँ एक बार। अब आगे का भी देख सकते हैं, एकदम प्रॉपर, जिससे कि वायर में दिक्कत ना है। देख सकते हैं, इसका एकदम स्लू से लिया। अब यहाँ पर ये नट बोल्ट लग जाएंगे। वायर मारा है एकदम प्रॉपर, इधर टाई मार के एकदम परफेक्ट हो जाएगा। देख सकते हैं, ऐसा ही हम लोग सारा काम करके देते हैं। कोई भी गाड़ी हो आप लेके आओ, आपको करके मिलेगा। वरना गाड़ी है 2019, इसमें पेट्रोल यूज हो रहा था। गाइस, ये देख सकते हैं, इधर 12 वोल्ट करंट आ रहा है, दिखाओ। और यहाँ पर अभी ये मैंने वायर लगाया, कट हो गया। बराबर भैया? बराबर। अभी की पेट्रोल पे करो, देखो करंट आ जाएगा। ये देखो, इसमें 12 वोल्ट 13 वोल्ट जो करंट है आ गया। अभी गैस पे करो, हो गया। देखो अभी गैस पे गाड़ी आ गई है। मालिक आपको दिखाया मैंने बराबर। कैसा काम हुआ अपने पास। ओके। और ऐसा ही हम लोग सारा काम करा के लेते। आपको जो बोला था वैसा हुआ ना काम? हुआ। अभी देखो पेट्रोल पे आ जाएगी गाड़ी। गैस पे किए ना? हाँ, गैस पे। देखो अभी करंट कट जाएगा। इसमें 60 सेकंड लगता है उसको रोकने के लिए। बराबर। देखो 0 हो गया। बराबर। गाड़ी गैस पे, ये करंट 0 हो गया। यहाँ देखोगे तो करंट आ रहा है, बराबर। देख सकते हैं। इधर अभी ये कट हो गया। और हम लोग ऐसा ही काम करते हैं, देख सकते हैं। इसमें करंट गुल हो गया। कोई भी गाड़ी हो आप लेके आओ, आपको करके मिलेगा। ये सर आप मेरे पास कितने टाइम से आ रहे हो? बहुत टाइम, 2 साल। 2 साल हो गया। कैसा है काम अपना? अच्छा, बहुत अच्छा है। कभी आपको दिक्कत आया? नहीं। जो बोला वो काम करके मिला ना आपको। अभी आपका जो पेट्रोल मिसिंग होने लगा, अभी रिसेंट ही हुआ ना? कब से दिक्कत आ रहा था आपको पेट्रोल मिसिंग का? अभी लंबा सफर किया ना, वो टाइम मेरे ध्यान में आया। अच्छा, वो टाइम पे हुआ, उससे पहले नहीं हो रहा था? नहीं हो रहा था, कहीं फर्स्ट सेकंड नहीं चलती है ना थाने में। और क्या बोलना चाहेंगे सर, काम कैसे है हमारा? एक नंबर। काम में कभी दिक्कत आया आपको? कुछ नहीं। बंद कर दीजिए गाड़ी। हम लोग ऐसा ही काम करते हैं। कोई भी गाड़ी हो आप लेके आओ, आपको करके मिलेगा सुदन सीएनजी में। मेरा थाने घोड़बंदर रोड आनंद नगर डीमार्ट के इधर है। आप मेरे चैनल को लाइक करें, फॉलो करें, सब्सक्राइब करें और मेरे को सपोर्ट करें। थैंक